तो आज हम बनाने जा रहे हैं ऐसी लेमन टी जिसके आप चुटकियों में जुकाम खांसी कोई भी वायरस हो तो उसको छूमंतर कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने लिए 20 लौंग और यहाँ लिए मैंने 10 से 15 काली मिर्ची और यहाँ लिए एक बड़ी इलायची जिसको दौड़ा भी बोलते हैं और यहाँ लिए मैंने तुलसी के पत्ते 6 से 7। यहाँ लिए एक चुटकी हल्दी पाउडर, यहाँ लिए एक चुटकी सेंधा नमक और यहाँ लिया मैंने एक टुकड़ा अदरक और यहाँ लिया मैंने शहद। ये एकदम असली शहद लिया है, ये मैंने छत्ते से मंगाया है तो इसलिए आपको बोतल में दिख रहा होगा। तो चलिए इसके जुकाम खांसी की लेमन टी बनाना शुरू करते हैं। और आप कुछ भी इसको सिरप भी बोल सकते हो आप। तो हम सबसे पहले इनको रोस्ट कर लेंगे। तो लौंग को डाल देंगे फ्राई पैन के अंदर और काली मिर्ची को डाल देंगे और बड़ी इलायची को भी डाल देंगे। तो इसको हम रोस्ट कर लेते हैं हल्का सा। और लौंग हमें ऐसी चाहिए, ये देखिए ऊपर से इसका फूल होना चाहिए। ये फूल है ना जो टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। इधर देखिए हमने काली मिर्ची और लौंग और बड़ी इलायची को रोस्ट करने के लिए हमने गैस पे चढ़ा दिए हैं। ये हमारी लौंग है सो एकदम मोटी मोटी हो चुकी है, ये देखिए फुल्ले बन चुके हैं। तो बस हमारी यहाँ पर रोस्ट हो गई है तो इसको निकाल लेते हैं एक कटोरी में। इसी पैन में हम रख देंगे ये अदरक का टुकड़ा और गैस को हमने कर दिया यहाँ पे बंद। बस ये पैन है जो हमारा हल्का सा गर्म है तो इसको हल्का सा हम बस गर्म करना है हमें पलट के। ये देखिए इस तरीके से करना है, बस हमें गैस को चालू नहीं रखनी है। देखिए ये हमारा हल्का सा ठंडा हो गया है। अब इलायची है जो हम हमारी ये इसको इस तरीके से छील लेते हैं, इसका छिलका होता है जो। तो इसके बीज होते हैं जो इलायची के हम निकाल लेंगे, ये देखिए। तो इसी के अंदर हम डाल देते हैं। अगर आप फ्राई पैन में नहीं रोस्ट करना चाहो तो आप बड़ी इलायची को आप केवल जुकाम छोटा बच्चा हो तो आपके केवल ये बड़ी इलायची है इसको आप चूल्हे की राख होती है ना जो उसमें बुलबुल आके यानी सेक के इसको दे सकते हो। अच्छे से ये एकदम फूला जैसा बन जाएगा। तो खाली आप इसको सेवन छोटे बच्चे को इसकी बड़ी इलायची को भी दे सकते हो जब भी छोटे बच्चे को जुकाम खांसी हो तो। और मैं बना रही हूँ बड़े छोटे के लिए, सभी के लिए। तो बस हमने दाने निकाल लिए। अब यहाँ पे लिया हमने एक खलबट्टा तो इसके अंदर हम डाल लेंगे और इसको हम कूट लेते हैं। हमने ये कूट लिया है लौंग बड़ी इलायची और काली मिर्ची को। तो बस ये हमारा तैयार है। तो अब हम करते हैं आगे की प्रोसेस। तो यहाँ पे हम सबसे पहले करेंगे इसको अदरक को कद्दूकस। तो इसको बारी बारी हम कद्दूकस कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से। तो इसी तरीके से हम सारा अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। अब हम कद्दूकस का हम इसमें इसका जो अरक होता है अदरक का जो हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पतला सा कपड़ा लिया है, ये देखिए इस तरीके का। और इसके अंदर हम डाल देंगे अदरक को और इसको इकट्ठा करके इस तरीके से निचोड़ लेते हैं, ये देखिए। तो इसी तरीके से हम सारा अदरक का रस है जो निकाल लेंगे। देखिए हमारा अदरक का रस इतने से टुकड़े में इतना सा निकल गया है, करीबन ये 2 चम्मच होगा। तो इसको हम रख देते साइड में। अब करते हम आगे की प्रोसेस। अब यहाँ पे ये हमारे तुलसी के पत्ते हैं तो इसको भी हम आमदस्ते में डाल के और इसका भी अरक निकालेंगे। तो थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पे पानी और इसको अच्छे से हम यानी तुलसी के पत्तों को हम पीस लेते हैं, यानी इस तरीके से कूटते हुए अरक निकालना है हमें। मैंने एक छलनी ताकि कि हमारे पत्ते हैं जो अच्छे से छन जाए और पत्ते भी बस हमें अरक रख लेना है।
ये देखिए, तो यहाँ पे हमने छाल दिए। हमने तुलसी के पत्तों का और अदरक का रस है जो मिक्स कर लिया है अच्छे से। और अब डालते हैं यहाँ पे नमक 1 चुटकी, और 1 चुटकी डाल देंगे यहाँ पे हींग नहीं, हल्दी पाउडर, और अब डालेंगे यहाँ पे शहद, और शहद लें आप, असली वाला ही शहद लें। तो यहाँ पे मैंने करीबन 2.5 चम्मच शहद लिया है। और इस लेमन टी को और इस खांसी जुकाम की सिरप को आप बना के एक डिब्बी में भर के रख सकते हो, और ये ख़राब भी नहीं होगा। जब भी आपको खांसी जुकाम गला दुखे तभी भी आप ले सकते हो। हम अदरक तुलसी के पत्ते को और शहद को अच्छे से मिला लेते हैं। शहद अदरक के रस को और तुलसी के रस को अच्छे से मिला लिया हमने तीनों चीज़ को। अब डालेंगे यहाँ पे जो हमने बना के रखे थे। अगर आपको बच्चे को देना है तो इससे भी कम दें, छोटा ज़्यादा बच्चा हो आपका 3-4 महीने का, तो उसको इससे भी कम दें। आपको देनी है बस इतनी सी। और अगर आपका 3 से 4 साल का बच्चा हो तो इतनी सी दे दें, और अगर आपको बड़े को देनी है तो इतनी सी, इससे भी हल्का सा हमारा ज़्यादा हो गया, इतना सा देना है आपको। तो हम इसके अंदर डाल लेते हैं, और आप इसको सूखा सूखा भी बना के रख सकते हो, और आप चाहो तो इसको इस तरीके से भी बना के रख सकते हो। आपको जब भी खांसी लगे तो आप बस शहद के अंदर डालें और इसको दिन में 2 से 3 बार थोड़ा थोड़ा करके चाटते रहें और आप लेते रहें। तो अच्छे से मिला लेते हैं हम। तो लीजिए, हमारी जुखाम खांसी की सिरप है जो बनके तैयार है। तो अगर आपको जुखाम खांसी की सिरप पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलना। और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना कि आपको खांसी की सिरप कैसी लगी। तो अपने घर पर ज़रूर बनाएं और इसको ज़रूर ट्राई करें। फिर मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपको मेरी सिरप ये कैसी लगी।